काजू और किशमिश था वो मैंने थोड़ा चॉप करके डाल दिया है। ये भी ऑप्शनल है, मतलब ये है कि जो जो चीज़ें आपके पास है ना वो डाल सकते हो। और यहाँ पर ये मेरे थे 4 आलू, तो ये स्मॉल साइज़ के आलू थे, तो वो मैंने अच्छे से पिट्ठी बना के मतलब उनको फोड़ के डाल दिया है। आप ग्रेट करके भी डाल सकते हो, ये आपके ऊपर है प्रॉपर। और अगर आपके पास सपोज़ आपको पनीर नहीं डालना है ना, तो अगर आपके पास मटर है, हरी मटर फ्रेश है या फ्रोज़न है, जैसी भी है वो आप यूज़ कर सकते हो। मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने पनीर का यूज़ किया। अब हमारी बारी आती है स्पाइसेस की। तो स्पाइसेस बहुत ही परफेक्ट होने चाहिए आलू